بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. आज ब्लैकबर्न में इंडिपेंडेंट उम्मीदवार बढ़ाए एमपी रिजवान अली शाह के इलेक्शन ऑफिस की न्यू बैंक रोड ब्लैकबर्न में इफ्तिताही तकरीब हुई, जिसमें ब्लैकबर्न के अवाम की कसीर तादाद ने शिरकत की और रिजवान अली शाह की क्यादत पर एतमाद का इजहार किया। रिजवान अली शाह इमिग्रेशन एडवाइज़र और मशहूर सियासी और समाजी शख्सियत और ब्लैकबर्न से वाहिद ब्रिटिश पाकिस्तानी उम्मीदवार हैं जिनकी जड़ें अवाम में हैं। इनके आने से ब्लैकबर्न, जिसे लेबर पार्टी का घर समझा जाता था, वहाँ सबका एमपी को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इंसान थे, जीते जागते इंसान थे, उनको मारने के बाद सिर्फ टोनी ब्लेयर साहब ने सॉरी का लफ्ज बोला था कि मैं सॉरी हूँ। क्या आपकी सॉरी से जो 1 मिलियन मुसलमान मारे गए उनकी कीमत को अदा कर सकता है? तो ये चीज है कि हमारी कोई सुनने वाला नहीं है। तो जो आने वाला दौर है, तो अगर हमने इस पे कदम ना उठाया और एक्शन ना लिया तो हमारी आने में नस्लें गुम हो जाएंगी। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि आप सबको बाहर निकलना चाहिए, वोट डालना चाहिए और सपोर्ट करनी चाहिए, और इसमें आपको कोई किसी किस्म का प्रेशर, दबाव, डर खौफ नहीं होना चाहिए कि आप सब लोग यहाँ तशरीफ लाए और मेरी सपोर्ट की। शुक्रिया। Rizwan Shah is standing as an independent in Blackburn, and he's got an immense challenge in front of him. He's one of your own community, and I'd like you all to support him. Now, you might be asking the question, why would he be standing as an independent, and why should you support him as an independent? How many years and generations have we now gone past in this country? We have been supporting our own community whenever possible, even in different parties, hoping that they will listen to our voice. And unfortunately, if you're bound with a party, you will be bound with the party values and ties. So there is only a limited amount of help you can actually give the community. If they ask you to voice something on their behalf, you can only do it within the party guidelines. And for that reason, they are limited in their approach. What you need to understand is that humans are a little selfish, so the people with the power will always put at the front of their agenda what used are Asian faces and other ethnic faces to be able to get the votes in. Once they've got the votes in, they have been unable to voice their concerns adequately for the community. And that reason is because they are told how they have to vote. And that is very applicable, as you can see in the past, with the Iraq war. You can see with Brexit, what makes Brexit so special? That a referendum is being allowed to the public. Do we not vote for people to represent us on matters which affect us because we are not sure about how to deal with them? You appoint people like councillors, you appoint people like MPs. The reason for that is because there are some issues that we don't understand and we want them to represent us in those matters. Why suddenly for Brexit did it become so important that every individual in this country was supposed to bypass this usual method and allow to vote themselves for issues which majority of them did not even understand? However, let me mention in the past an issue that was so small that even a 16-year-old could tell you whether it was right or wrong, and that issue was the Iraq war. Nisha, ek change hai hamari Blackburn ke andar. और मैं ये समझता हूँ कि जैसे मिश्रा कह रही थी कि जो आपकी वोट्स जो है वो चेंज करेगी, और हमारी तमाम जो कोशिशें और तमाम जो है ना सपोर्ट रिजवान अली शाह के साथ है, और बाकी जो भाई कह रहे थे अभी, तो आप सब लोगों से गुजारिश है कि आप खुशी तौर पर दुआ भी करें और तावत भी करें कि अल्लाह पाक का भी अभिषेक डिफरेंट पार्टीज़ की जो पॉलिसीज़ हैं, असल में उनकी सबकी पॉलिसी एक ही है। गवर्नमेंट चेंज हो गई थी लेकिन पॉलिसी कंटिन्यू रहते हैं, उससे हमें कोई इतराज़ नहीं है। बात यह है कि हमारी मेजॉरिटी जो ब्लैकबर्न में है उनकी बात करने वाला कोई भी नहीं है यहाँ पर। आज दिन तक ना जरूरत हुई है टोरीज के अंदर ना लेबर के अंदर कि हम इस कम्यूनिटी में से किसी काबिल आदमी को खड़ा कर लें।
अगर किसी ने कोशिश भी किया तो उन्हें बहाने बना के उसको बैठा दिया है। अब बात यह है कि शाह साहब की बारी आई है, इंशाल्लाह ये टेस्टेड है ऑलरेडी, कम्युनिटी के काम करते हैं, लीगल के शाह साहब की सपोर्ट करें और इंशाल्लाह इन्हें कामयाब करें। वाला कोई आदमी अगर जुर्म करता है उसको ये डिपोर्ट कर देते हैं। ये 2004 में लेबर ने बनाया, जिसको लेबर बोलते हैं आपके, लेबर हमारे लिए अच्छी है, क्या अच्छी है, खाक अच्छी है। उसने 21 साल वाली उम्र की जो हद मुकर्रर की थी हमारी लड़कियों के लिए, ये लेबर पार्टी थी। ये 10 साल के बाद अभी जो आपको इधर नेशनैलिटी मिलेगी, ये भी लेबर ने कानून पास किया, किसी और जमात ने नहीं किया। टोरी पार्टी ने अभी ये सेक्स एजुकेशन शुरू की है, इसमें हमारे जितने भी रिप्रेजेंटेटिव जाते हैं कोई भी अपने इशू के ऊपर बात नहीं करता। तो बुशर अनवर साहब ने डीपली इसके ऊपर रोशनी डाली है, तो प्लीज़ आप इधर आए हैं, हम आपके मशकूर हैं, लेकिन आपने काम करना है। काम करेंगे तो इंशाल्लाह लेबर को और टोरी को जो इतना मैसेज तो भेज देना कि हम एक हैं, जीत हम ना करते लेकिन अपना उनको पॉइंट तो हमें पहुंचाना चाहिए। और इंशाल्लाह आप अगर आप लोग कोशिश करेंगे और ये हम सीट निकालेंगे इंशाल्लाह। ये जो ऑफिस की ओपनिंग हुई है इसको मैं भी वेलकम करता हूं और बहुत अच्छा ये हुआ कि ये कम से कम आज़ाद उम्मीदवार जो हमारे एशियन में ये खड़ा हुआ है, इसकी हमें परजोर जितना भी हो सके इसकी मदद करनी चाहिए कि कम से कम इनको मैं अल्लाह के फजल व करम से बन जाए, क्योंकि यहाँ पर एशियन लोगों की वोटें और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये इंशाल्लाह कामयाब भी होंगे। बहरहाल यह कि अगर हर चीज़ जो है ये तो अल्लाह के पास होती है, मगर यह है कि शाह साहब की वजह से आइंदा जो असरात जो पड़ने वाले हैं ये एशियन लोगों के लिए बहुत ही बेहतर हैं। शाह साहब की ये बड़ी कुर्बानी है कि इन्होंने जुर्रत किया और लेबर और कंजर्वेटिव पार्टी के मुकाबले में खड़ा होना, ये आसान काम नहीं था। मगर मैं अमीर से ये कहता हूँ कि ये हमारे एशियन लोग जो है वोट देंगे, इनको मैं भी अपील करूँगा कि एशियन लोगों को कि इनको वोट देनी चाहिए ताकि हमारा आदमी जो आगे आया है इसको फ़ायदा पहुँचे और आइंदा हमारे आने वाली नस्लों के लिए बहुत बड़ी बेहतरी होगी। पार्टीज हैं, मेन स्ट्रीम पार्टीज हैं, वो यहाँ के लोगों को भूल चुके हैं। यहाँ के जो कैंडिडेट्स हैं वो लोगों के मिसाइल सुनने को तैयार नहीं है। ब्लैकबर्न जो है ये एक हब है, बिजनेस हब है, लेकिन लोगों की वॉइस नहीं है। तो मैं ये समझता हूँ कि मैं यहाँ के लोगों की आवाज़ हूँ, उनके मिसाइल, लोग मेरे पास आते हैं अपने मिसाइल बयान करते हैं तो मैं उनके मिसाइल को बेहतर समझ सकता हूँ। तो मेरी जो है वो अपील है तमाम लोगों से, पूरे ब्लैकबर्न के लोगों से, कि 12 दिसंबर को जब इलेक्शन है तो बाहर निकलें, अपना वोट कास्ट करें। इफ्तिताही तकरीब से हाजी शेर आलम, राजा वसीम कियानी, चौधरी मोहम्मद इस्माइल, मलक इब्रार, बुशरा अनवर लीगल एडवाइज़र ने और रिजवान अलीशा ने ख़िताब किया और कहा कि वो पहले भी ब्लैकबर्न की अवाम की खिदमत करते रहे हैं और आइंदा भी करते रहेंगे, क्योंकि उनकी जड़ें अवाम में हैं और लेबर पार्टी के उम्मीदवार अवाम से दूर हैं। ब्लैकबर्न के अवाम ने MP को मुस्तरद कर दिया है, इसलिए वो अपनी पब्लिसिटी के लिए कॉमेडियन को हायर कर रही है। मगर 12 दिसंबर का सूरज रिजवान अली शाह की शक्ल में फतह की नवीद लेकर तलू होगा।